Assalamu alaikum student. Today we are going to discuss cardiac cycle, heartbeat and sounds of heartbeat. Dear students, इस लेक्चर को देखने से पहले जो मेरे प्रीवियस लेक्चर हैं, जो मैंने आपको ब्लड सर्कुलेशन थ्रू हार्ट एंड चैम्बर्स ऑफ हार्ट जो है वो अपलोड किए हुए हैं यूट्यूब पे, वो आप पहले देखें, बाद में ये जो लेक्चर जो है आपने देखना है। आज हम इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं कार्डियक साइकिल, जिसे हम हार्ट बीट भी कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, कार्डियक का जो लफ्ज़ है ये स्पेशली हार्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, हमारे जो हार्ट है इसकी वाल हमने पढ़ी थी, वो कार्डियक मसल से मिलकर बनी होती हैं। ठीक है, तो कार्डियक साइकिल क्या है? हार्ट बीट, जो हमारे हार्ट के वाल मसल्स हैं वो हार्ट चैम्बर्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाते हैं ताकि हमारा जो हार्ट है वो ब्लड को पंप कर सके पूरी बॉडी की तरफ। ठीक है, और उसके बाद जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे मसल्स चैम्बर्स, तो उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद वो क्या होंगे? रिलैक्स होंगे। ठीक है, तो ये अल्टरनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ द चैम्बर्स ऑफ हार्ट, दैट इज द कार्डियक साइकिल। मतलब पहले कॉन्ट्रैक्ट होंगे, फिर उसके बाद जब रिलैक्स होंगे। ठीक है, तो ये पूरा जो एक साइकिल बनाएंगे उससे हम कहेंगे कार्डियक साइकिल, और उससे हम एक हार्ट बीट कहेंगे। ठीक है, अल्टरनेटिंग रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द चैम्बर्स ऑफ हार्ट, दैट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल, और ये एक हार्ट बीट बनाएंगे। पहले ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है, ब्लड पंप कर देंगे, फिर ये रिलैक्स हो जाएंगे। ठीक है, तो ये एक हार्ट बीट होगी, फिर दोबारा कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, फिर रिलैक्स होंगे, एक और हार्ट बीट। ठीक है, तो एक हार्ट बीट में ये कॉन्ट्रैक्ट भी करेंगे और रिलैक्स, ये पूरा एक साइकिल है, कॉन्ट्रैक्शन एंड देन रिलैक्सेशन, दैट इज हार्ट बीट। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या बनाएगी? वन हार्ट बीट बनाएगी। ठीक है, और एक हार्ट बीट में जो टाइम लगता है वो 0.8 सेकंड लगता है। 0.8 सेकंड लगता है, वो हम आगे देखते हैं। 0.8 सेकंड जो है उसके अंदर कौन कौन सी चीजें जो हैं वो होती हैं। आगे हम देखते हैं कि जो हार्ट है ना, इसका जो प्रोसेस है कार्डियक साइकिल का, उसमें ये होता है कि ये ऊपर वाले जो हमारे दो चैम्बर्स हैं इसे हम कहते हैं एट्रिया, और लोअर टू चैम्बर्स जो हैं वो वेंट्रिकल्स हैं। अब सबसे पहले जो ब्लड है वो इन एट्रिया के अंदर आता है, फिर वेंट्रिकल के अंदर जाता है। जब एट्रिया और वेंट्रिकल रिलैक्स होंगे, जब एट्रिया और वेंट्रिकल रिलैक्स होंगे, इनके अंदर ब्लड नहीं होगा, तो उस पीरियड को हम कहेंगे डायस्टोल। द रिलैक्स पीरियड ऑफ द हार्ट चैम्बर इज डायस्टोल। मैं लिख देता हूं। ठीक है, ये जो हार्ट चैम्बर्स है ना, इसमें बोथ एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों आ जाएंगे। एट्रिया भी रिलैक्स होंगे और वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स होंगे, तो इस पूरे पीरियड को हम कहेंगे डायस्टोल। ठीक है, और इसका जो टाइम होता है वो 0.4 सेकंड होता है। जो हमारे पास डायस्टोल है, इसमें हमारे एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों जो है वो रिलैक्स होते हैं, और इस पूरे जो है पीरियड को हम कहेंगे डायस्टोल। ठीक है, रिलैक्स पीरियड ऑफ द हार्ट चैम्बर, एट्रिया एंड वेंट्रिकल, इट इज कॉल्ड डायस्टोल। उसके बाद एट्रियल सिस्टोल हमारे पास क्या है? एट्रियल सिस्टोल हमारे पास है कि जब ब्लड जो है वो एट्रिया के अंदर फिल होगा, जब ब्लड जो है यहाँ से सुपीरियर वेना केवा इंफीरियर वेना केवा से डीऑक्सीनेटेड ब्लड, वहां से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जब एट्रियम के अंदर जो है लेफ्ट एट्रियम के अंदर फिल हो जाएंगे, दोनों जब एट्रिया फिल हो जाएंगे, तो जब फिल होंगे तो इनके अंदर प्रेशर क्रिएट होगा। जब प्रेशर क्रिएट होगा तो इनके जो वाल्स हैं, एट्रिया की वाल्स जो हैं ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगी। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो ब्लड जो है वो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व के जरिए क्या आ जाएंगे? हमारे वेंट्रिकल की तरफ आ जाएंगे। यहाँ राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ब्लड ट्राइकस्पिड वाल्व के जरिए हमारे राइट वेंट्रिकल के अंदर, और जब यहाँ पर लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड जो है वो हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर इंटर हो जाएगा। तो कंट्रैक्शन ऑफ द एट्रिया इज कॉल्ड सिस्टोल। ठीक है, सिस्टोल का लफ्ज हम इस्तेमाल करेंगे कंट्रैक्शन के लिए। तो जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड को वेंट्रिकल के अंदर इंटर कर देंगे थ्रू बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व, दैट इज कॉल्ड सिस्टोल। अगर एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, दैट इज एट्रिया सिस्टोल। द पीरियड ऑफ कंट्रैक्शन ऑफ एट्रिया। ठीक है, इसमें जो टाइम लगता है वो 0.1 सेकंड लगता है। ठीक है, यहाँ पर टाइम लगेगा 0.1
1 सेकंड एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ब्लड वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा। उसके बाद वेंट्रिकल सिस्टोल क्या है कि जब ब्लड जो है वो वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आ जाएगा तो ये वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, और ब्लड जो है वो पल्मोनरी ट्रंक और अयोटा के अंदर इंटर हो जाएगा, ठीक है, पल्मोनरी ट्रंक और अयोटा के अंदर इंटर हो जाएगा। अयोटा जो है ब्लड को पूरी बॉडी की तरफ लेके जाएगा और जो पल्मोनरी ट्रंक है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे लंग्स की तरफ लेके जाएगा। यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा तो ब्लड जो है पूरी बॉडी के अंदर जाएगा, यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे लंग्स की तरफ चला जाएगा। तो ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल जो है ये हमारे पास क्या होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। द पीरियड ऑफ कंट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स, ठीक है, बोथ वेंट्रिकल्स, दैट इज टाइम यहाँ पर लगता है वो 0.3 सेकंड लगता है, ठीक है। तो टोटल टाइम जो है वो कितना बनेगा, 0.8 सेकंड, ठीक है। तो 0.8 सेकंड में हमारी पूरी हार्ट बीट जो है वो कंप्लीट होती है। अच्छा जी, ये तो हमने पढ़ लिया कार्डियक साइकिल, हार्ट बीट के एक हार्ट बीट जो है वो कितने टाइम में कंप्लीट होती है, ठीक है। हार्ट बीट को हम कहते हैं डायस्टोल क्या होता है, रिलैक्स पीरियड ऑफ बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल, दैट इज डायस्टोल। एट्रियल सिस्टोल में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और वेंट्रिकल सिस्टोल में वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और उनका टाइम आपने अलग-अलग से याद कर लेना है। और इसमें जो हमारा ब्लड हमारा हार्ट है ना 0.8 सेकंड जो है वो हार्ट बीट कंप्लीट करता है 0.8 सेकंड में। तो अगर हम एस्टिमेट लगाएं तो हमारी पूरी लाइफ में जो हमारा हार्ट है वो 2.5 बिलियन टाइम्स जो है वो हार्ट बीट करता है, ठीक है। तो ये भी आपने पॉइंट याद रखना है। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, साउंड्स ऑफ हार्ट बीट। डियर स्टूडेंट्स, साउंड्स, हार्ट बीट की साउंड जो है वो कहाँ प्रोड्यूस होती हैं, कब प्रोड्यूस होंगी और किस टाइम और कब होंगी वो हम देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जब ब्लड जो है वो वेंट्रिकल के अंदर आ जाता है, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, तो यहाँ पर जब वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड जो है वो कहाँ जाएगा, पल्मोनरी ट्रंक और अयोटा के अंदर जाएगा, ठीक है। तो उस वक्त ये ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व जो हैं ये क्या हो जाती हैं, क्लोज हो जाती हैं। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, व्हेन बोथ वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट देन बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोजेस एंड लब साउंड इज प्रोड्यूस। both ventricle contract, bicuspid, tricuspid valve closes and लब साउंड इज प्रोड्यूस। एंड डब साउंड कम प्रोड्यूस होगी, जब ब्लड जो है वो किसके अंदर चला गया है, अयोटा के अंदर चला गया है और यहाँ पर पल्मोनरी ट्रंक के अंदर चला गया है। तो उसके बाद ये जो वाल्व्स हैं सेमिलुनर वाल्व्स, जिनको हमने नाम रखा था ये अयोटिक वाल्व्स होंगी और ये जो हैं वो कौन सी होंगी, पल्मोनरी वाल्व होंगी। तो जब इनके अंदर ब्लड इंटर हो जाएगा तो ये वाल्व सेमिलुनर वाल्व, अयोटिक वाल्व एंड पल्मोनरी वाल्व ये क्लोज होंगी। जब ये क्लोज होंगी तो उस वक्त क्या होगा, डब साउंड प्रोड्यूस होगा, ठीक है। पल्मोनरी एंड aortic valve closes एंड डब साउंड इज प्रोड्यूस्ड। और हम इन दोनों लब डब साउंड को जो है वो स्टेथोस्कोप के जरिए जो है वो सुनते हैं। स्टेथोस्कोप के जरिए जो है हम इन लब डब साउंड को सुन सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद एक और पॉइंट है, मरमर्स क्या होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जब ये हमारे पास ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व प्रॉपरली जो है वो ओपन और क्लोज हो रहे हैं तो उस वक्त हमारे पास लब डब साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। स्ट्रीम लाइन जो है वो ब्लड फ्लो हो रहा है। लेकिन अगर इनके अंदर कोई टर्बुलेंस आती है, कोई रुकावट आती है, तो ये जो है हमारे जो बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वाल्व हैं ये प्रॉपरली जो है वो ओपन और क्लोज नहीं हो रहे होते, ठीक है। जब ये प्रॉपरली जो है वो बंद नहीं होते, क्लोज नहीं होते, तो इनके अंदर जो है वो टर्बुलेंस क्रिएट होती है जिसकी वजह से कुछ साउंड प्रोड्यूस होते हैं जिनको हम कहते हैं मरमर्स, ठीक है। ड्यू टू टर्बुलेंस साउंड प्रोड्यूस दैट इज कॉल्ड मरमर्स। और इसको हम ये जो है वो हिस टाइप ऑफ साउंड होते हैं। हिस मीन इसको आप इस तरह प्रोनाउंसिएट कर सकते हैं,
इस तरह एस की आवाज मतलब आएगी हिस की, तो ये मरमर्स होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास टॉपिक था साउंड ऑफ हार्ट बीट एंड कार्डियक साइकिल, जिसको हम हार्ट बीट भी कहते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर मिलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने फेलोज के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि उनका भी फायदा हो सके, ठीक है। ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बड़ा ही कंसेप्ट और कंसाइज करके पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, बहुत ही बेसिक लेवल पे जाके मैं पढ़ा रहा हूँ आपको। तो आपको जो है करना क्या है, आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने फेलोज के साथ ज़रूर शेयर करना है। ओके स्टूडेंट्स, खुदा हाफिज़।